नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका सरकारी न्यूज़ चैनल नौकरी न्यूज़ में। और फ्रेंड्स, ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पर इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से 9000 पदों की कांस्टेबल की वैकेंसी निकाली जा रही है। और फ्रेंड्स, यहाँ पर महिलाओं के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पर महिलाओं के लिए 50% आरक्षण दिया जा रहा है। क्योंकि दोस्तों जो 50% इस भर्ती की कुल सीटें हैं 9000, इसमें से जो 50% सीटें होंगी वो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ महिलाओं के लिए रिजर्व होंगी। तो फ्रेंड्स, इस भर्ती के लिए आप कब से फॉर्म ऑनलाइन कर पाएंगे, क्या है इस भर्ती की पूरी डिटेल, सारी कुछ अपडेट आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। और फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि 40,000 से ज़्यादा अभ्यर्थी हमारे चैनल से जुड़ चुके हैं, जिनको यहाँ पर निरंतर न्यूज़ दी जा रही है। तो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन पर आप भी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आपको भी हर एक नौकरी की अपडेट समय से मिल सके। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि आपको हमारे चैनल के माध्यम से 10,000 रुपये तक का प्राइज़ दिया जाता है, जिसमें कि फ्रेंड्स यहाँ पर बहुत लोगों को ये प्राइज़ दिया जा चुका है, बहुत लोग इस प्राइज़ का लाभ यहाँ पर उठा चुके हैं। तो फ्रेंड्स, देख लेते हैं कि आज के जो विनर है, इनका नाम है यहाँ पर तान्या शर्मा। तान्या शर्मा जी ने यहाँ पर 399 रुपये का जियो रिचार्ज जीत लिया है। तो तान्या शर्मा जी को बहुत बहुत बधाइयाँ। तान्या शर्मा जी से मैं कहना चाहूँगा कि आप हमारे चैनल के अबाउट सेक्शन में जाकर हमारी मेल आईडी से में कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा, हम आपके नंबर पर 399 रुपये का जियो रिचार्ज करवा देंगे। और दोस्तों, यदि आप लोग भी यहाँ पर इनाम जीतना चाहते हैं, तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको इनाम जीतने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना होता है, सिर्फ आपको वीडियो को लाइक करना होता है, वीडियो को लास्ट में शेयर करना होता है, और जो लोग चैनल पर नए आते हैं उनको यहाँ पर सब्सक्राइब करके इस घंटे वाले आइकन पर प्रेस करना होता है और ऑल नोटिफिकेशन पे ऑन करना होता है। और फ्रेंड्स, हमारे द्वारा पूछे गए क्वेश्चन का आपको आंसर देना होता है कमेंट बॉक्स में। और दोस्तों, सबसे पहले इनाम उन लोगों को दिया जाता है जो लोग वीडियो को लाइक करते हैं, तो वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, देख लेते हैं कि आज का क्वेश्चन क्या है। तो फ्रेंड्स, आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, यही है आज का क्वेश्चन। दुनिया का सबसे महंगा मोबाइल कौन सा है? ऑप्शन ए है एप्पल, ऑप्शन बी है सोनी, ऑप्शन सी है एमआई, ऑप्शन डी है नोकिया। तो फ्रेंड्स, इसका जो भी आंसर सही हो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बता दीजिएगा, यहाँ से आप अच्छा खासा प्राइज जीत पाएंगे। और फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, लास्ट में वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर घंटे वाले आइकन पर जो प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आप लोगों को यहाँ से नौकरी की हर एक अपडेट यहाँ से मिलती रहे, और यहाँ से आप लोग अच्छा खासा प्राइज भी जीत सकें। तो फ्रेंड्स, अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कांस्टेबल सिपाहियों की भर्ती की। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लोगों के लिए ब्रेकिंग न्यूज निकल कर आ रही है, आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं। आरपीएफ 4500 पद महिलाओं के नाम। रेल मंत्री पीयूष गोयल बोले 9000 रिक्त पदों की जाएगी भर्ती। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर रेल मंत्री पीयूष गोयल जी ने बोल दिया है कि 9000 पदों पर यहाँ पर भर्ती की जाएगी। इसी बात पर एक लाइक तो बनता है, तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। और फ्रेंड्स, यदि चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन पर जो प्रेस कर लीजिएगा, और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा, ताकि आपको हर एक अपडेट नौकरी की मिल सके। और फ्रेंड्स, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, रेलवे सुरक्षा बल में खाली पड़े कांस्टेबल के पदों पर 50% महिलाओं की भर्ती होगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर महिलाओं के लिए बड़ी खुशखबरी, ब्रेकिंग न्यूज, यहाँ पर 50% जो पद होंगे ये यहाँ पर महिलाओं से ही भरे जाएंगे। रेल मंत्री पीयूष गोयल ने शुक्रवार को सदन में बताया कि सरकार ने फैसला किया है कि 9000 खाली पदों में से 4500 पर महिलाओं को रखा जाएगा। आरपी में कुल 2.25% महिला कांस्टेबल। आरपीएफ में महिलाओं को बिहार सरकार की तरफ 35% आरक्षण देने के मुद्दे पर मंत्री ने कहा कि केंद्र के लिए यह आरक्षण तय नहीं किया गया है, राज्यों में इसका पालन होना है। आरपीएफ रेलवे के ढांचे की सुरक्षा करती है और केंद्र के तहत आती है, जबकि जीआरपी कानून व्यवस्था देखती है। महिला कांस्टेबलों को बाकी टाकी देने पर गोयल ने कहा कि विचार किया जा रहा है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लोगों के लिए बड़ी ब्रेकिंग न्यूज निकल कर आ रही थी, गुड न्यूज निकल कर आ रही थी कि यहाँ पर बहुत जल्द आरपीएफ में 9000 पदों की वैकेंसी आने वाली है। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन पर जो प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आपको हर एक अपडेट मिल सके। और दोस्तों, वीडियो में बने रहिएगा, मैं आपको यहाँ पर सेकंड न्यूज पेपर भी दिखा देता हूँ। फ्रेंड्स, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ये है सेकंड न्यूज पेपर, और यहाँ पर भी फ्रेंड्स वही न्यूज है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। पूरी न्यूज मैं आपको यहाँ पर दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, वही न्यूज दी गई है, आप लोग यहाँ पर देख लीजिएगा। और दोस्तों, इन दोनों आर्टिकल्स को मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप में डाल दूंगा, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा टेलीग्राम ग्रुप का, तो वहाँ से जाकर टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। सारी की सारी डिटेल आप वहाँ से पढ़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यही कुछ अपडेट निकल कर आ रही थी फिलहाल के लिए। अगर वीडियो को पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, ताकि ये न्यूज़ आपके दोस्तों को मिल सके, उनको भी यहाँ पर ये खुशखबरी मिल सके कि बहुत जल्द यहाँ पर 9000 पदों की वैकेंसी आने वाली है। और दोस्तों, यदि चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करिए, घंटे वाले आइकन पर जो प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आपको हर एक अपडेट समय से मिल सके। तो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता हूँ नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।